वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल गाइस। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि काइनमास्टर इंजन फेल प्रॉब्लम को हम कैसे जो है सोल्व कर सकते हैं। उससे पहले आप वीडियो को जो है लाइक कर दीजिए, जैसी टेक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहे। सबसे पहले आपको जो है काइनमास्टर को टैप करना है। टैप करने के बाद आपको जो है ऐप इन्फो पर जाना है। ऐप इन्फो पर जाने के बाद आपको जो है स्टोरेज यूजेस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है क्लियर डाटा पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लियर डाटा करोगे उसके बाद आपको जो है रीओपन करना है अपने काइनमास्टर को। जैसे आप जो है काइनमास्टर को ओपन करोगे आप देख सकते हैं कि काइनमास्टर भी जो है चल चुका है और आपने जो भी जो है अपने बैकअप में जो है प्रोजेक्ट सेव किए हुए हैं वो सब जो है जहाँ पर जो है दिखाई दे रहे हैं। मतलब कि आपका कोई भी डाटा का जहाँ पर लॉस नहीं होने वाला। आपने जो प्रोजेक्ट जहाँ पर छोड़ा है वो प्रोजेक्ट आपको वहीं का वहीं मिल जाएगा। ये जो है तरीका जो है टेम्परेरी वर्क करेगा। मतलब कि आपको जितनी बार जो है काइनमास्टर को ओपन करना है उतनी बार आपको जो है इसको जो है क्लियर डाटा करना पड़ेगा। नेक्स्ट वीडियो का आपको जो है इंतजार करना है। नेक्स्ट वीडियो में इसका जो है मैं परमानेंट आपको जो है सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, जस्सी टेक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।